નેક પાત્ર કામદારો માટે ચાલતી એસઆઈસી હોસ્પિટલ ફાયર સેફટી ના અભાવે બંધ કરવામાં આવી રાજકોટની ટીઆરપી ગેમ છો તુર્ઘટના અખા રાજ્યને હજમચાવી દીધી છે 28 લોકોના મોતની ઘટના બાદ ગુજરાત હાઈકોર્ટે તમામ આ નગરપાલિકાને શહેરમાં ચાલતા ગેમ ઝોનમાં તપાસના આદેશ આપ્યા છે તો રાજ્ય સરકારે પણ તમામ શહેરમાં મંદિર મસ્જિદ સ્કૂલ કોલેજ મોલ ટ્યુશન ક્લાસીસ થિયેટર હોસ્પિટલ સહિતના વસ્તી ગીચતાવાળા સ્થળોએ ચકાસણી કરવાના આદેશ આપ્યા છે જેમાં જેમની પાસે તમામ પરવાનગી અને ફાયર એનઓસી ન હોય તેમની સામે ગુનો નોંધવાનો આદેશ પણ કર્યો છે ત્યારે લોકોમાં પાડાને વાંકે પખાલીને ડામ દેવાનો કૃત્ય સરકાર કરી રહી હોવાના આક્ષેપ પણ થઈ રહ્યા છે સુરક્ષાને લઈને તંત્ર સતર્ક થાય તે જરૂરી છે પરંતુ જ્યારે આ પ્રકારની ઘટના બને

हॉस्पिटल में सार ली रहे दर्दियों ने तात्कालिक तात्कालिकोर अन्य सरकारी के खानगी हॉस्पिटल में शिफ्ट कराया था क्योंकि अभी जो राजकोट में जो इशू हुआ था बहुत लोग मर गया था और दिल्ली में भी हॉस्पिटल में अभी बहुत चिल्ड्रन मर गया था और ये सीरियसनेस हम देखी अच्छी तरह से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से हम फायर फाइटिंग का सिस्टम मेंटेनेंस करके ये सब फिटिंग करने के लिए हम एक महीना बंद कर देते हैं उसका अल्टरनेट अरेंजमेंट भी किया आ, उसको हम दूसरा हॉस्पिटल में देंगे और उसका हम प्रोविजन देंगे रीमबेस करने के लिए ट्रीटमेंट लेगा तो पैसा वापस देने के लिए सब प्रोविजन करके हमारा काउंटर आगे होगा ये काउंटर से सब कार्यवाह सब वर्कर्स को मिल जाएगा कोई आ, पैनिक होने का ज़रूरत नहीं है कोई ए सम्प्लॉइज ए उनका ही सेफ्टी के लिए हम एक कर रहे हैं सर आज कितने पेशेंट शिफ्ट किए गए इधर आज हमारे पास आज अराउंड फोर्टी फोर्टी फाइव पेशेंट था इंदौर उसमें से ऑलमोस्ट सब जो सीरियस नहीं था वो लो लोग डिस्चार्ज ऐसे ही था फिर भी सबको हम जो जो दवा दे की डिस्चार्ज करने का था उसको दवा दे के डिस्चार्ज किया और दूसरा हॉस्पिटल शिफ्ट करने के सीरीज है तो तीन चार ही ऐसे दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया और हाँ आई सी में भी तीन चार था वो भी शिफ्ट कर दिया क्योंकि पेशेंट्स लाइफ इज़ इम्पोर्टेंट और बाकी अभी देखो ये ऐसे सिचुएशन में सेफ्टी पेशेंट का लाइफ एंड सेफ्टी इज़ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट इसलिए कुछ लोगों को कुछ सखन करना पड़ेगा वो फ्यूचर के लिए अच्छा के लिए सोच की सहन करना और ये हमारा जो ये स्टेटमेंट सुन जो जो सुनता है वो भी दूसरों को ये एडवर्टीजमेंट देना और हमारे साथ कॉपरेट करना ये हमारा सब ये आंगलेश्वर का सब लोग इसमें कॉपरेट भी करना ये आपको मालूम है राजकोट में कितना बेचा बच्चा लोग इन्नासेंट लोग का लाइफ चला गया वो फैमिली में कितना खराब हुआ था ये किधर भी नहीं होना चाहिए इसलिए हम हमारा अंदर से डिसीजन करके ये हम कर रहे हैं। इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए